हाय गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आज सुबह हो गई है और हमें आज सुबह सुबह एक छोटा सा काम करना है और चलिए हम वो काम स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए, ये मेरा है हैंडपम्प और इस हैंडपम्प से हमें 2 बाल्टी पानी भर के वॉशिंग मशीन में डालना है। तो आइए भरते हैं। सो गाइस, जब तक मैं पानी भर रहा तब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।